150 साल पुराने इस पुल की मदद से इंडिया से तिब्बत का रास्ता तय किया जा सकता था। आज हम हैं गणतांग गली में, जो कि उत्तराखंड के उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में इंडो चाइना बॉर्डर के पास है, जिसे पेशावर से आए पठानों ने 150 साल पहले बनाया था। ये आर्किटेक्चर मास्टरपीस ग्रेनाइट की खड़ी चट्टानों को काटकर 11,000 फीट की ऊंचाई पर बनाया गया, लेकिन 1962 इंडो चाइना वॉर के बाद इसे यूज में न आने के कारण बंद कर दिया गया था, जिसके बाद फाइनली 2021 में स्टेट गवर्नमेंट ने इसे रेनोवेट करके टूरिस्टों के लिए ओपन कर दिया गया है। यहाँ की खूबसूरती और